तो दोस्तों लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था सैमसंग गैलेक्सी A50 में एंड्रॉयड 10 कैसे आपको इंस्टॉल करना है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने एंड्रॉयड 10 अपडेट किया है, उसके बाद आपका फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है और लोगों पर आकर रुका हुआ है, तो आप इसको कैसे फिक्स कर पाएंगे। दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा। आप में से कई सारे लोगों का सवाल था दोस्तों, एंड्रॉयड 10 कई लोगों को नहीं आया है। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप इंडिया से हैं दोस्तों, तो 15 अप्रैल से पहले आपके स्मार्टफोन में एंड्रॉयड 10 का अपडेट मिल जाएगा। तो चलिए, आपका भी सैमसंग गैलेक्सी A50 लोगो से आगे नहीं बढ़ रहा है दोस्तों, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आपने फ़ोन को चार्ज में लगा रखा है तो चार्ज से आप बाहर निकाल लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों पावर ऑन ऑफ बटन और वॉल्यूम डाउन की को एक साथ आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है 3 to 5 सेकंड के लिए। फिर आपका फ़ोन वाइब्रेट होगा। उसके बाद आपको पावर ऑन ऑफ बटन पे फिंगर को रखे रहना है। आपने जो वॉल्यूम डाउन की पे फिंगर रखा था, उसको आपको जो है वॉल्यूम अप की पे रख लेना है और फिर से आपको पावर ऑन ऑफ बटन और वॉल्यूम अप की 5 to 10 सेकंड के लिए आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, जब तक कि आपका फ़ोन रिकवरी मोड में न चला जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी A50 का लोगो आ चुका है और ये फाइनली दोस्तों रिकवरी मोड में फ़ोन चला गया है। तो जैसे ही आपको ये स्क्रीन दिखे दोस्तों, वैसे ही आपको फिंगर हटा लेना है। तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आ गए हैं दोस्तों। पहला में है रिबूट सिस्टम नाउ। वॉल्यूम डाउन की प्रेस करके आपको 5th नंबर पे आना है और वहाँ पे लिखा आपको मिल जाएगा वाइप डेटा और फैक्ट्री रीसेट। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको रुक जाना है। रुकने के बाद दोस्तों यहाँ पे वॉल्यूम अप की या फिर आप पावर बटन को एक बार प्रेस कर दीजिएगा। इससे आपका फ़ोन हार्ड रीसेट हो जाएगा। जो भी आपका इंटरनल मेमोरी में होगा, फोटोज़, वीडियोस या फिर जो भी फाइल्स होंगे वो सारे डिलीट हो जाएंगे। लेकिन आपने जो SD कार्ड लगा रखा होगा उसका डेटा को कुछ नहीं होगा दोस्तों। लेकिन इससे आपको घबराना नहीं है दोस्तों, आप बाद में इसको आप रिकवर कर पाएंगे। मैं यहाँ पे रीसेट नहीं करूँगा दोस्तों, क्योंकि मैं करूँगा तो मेरे सारे डेटा डिलीट हो जाएगा। ये सिर्फ आपको बताने के लिए मुझे करना था। ये पहला तरीका अगर काम करता है दोस्तों तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब मैं दूसरा तरीका बताने वाला हूं दोस्तों। अगर आप सैमसंग गैलेक्सी A50 यूज करते हैं और एंड्रॉयड 10 का अपडेट नहीं आया है, तो ये प्रोसेस करके आप एंड्रॉयड 10 इंस्टॉल कर पाएंगे और साथ ही साथ जिनका लोगो पे जो है रुक जा रहा है, उसके बाद फ़ोन स्टार्ट नहीं हो रहा है, वो भी प्रॉब्लम इससे फिक्स हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए, मैं आपको जो है कंप्यूटर के स्क्रीन पे लेकर चलता हूं और वेबसाइट से आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा। यानी कि दोस्तों सैमसंग गैलेक्सी A50 का आपको फॉर्मवेयर डाउनलोड करना होगा। तो ये एक वेबसाइट है दोस्तों, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप चेकआउट कर लेना। और ये दोस्तों मैंने यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी A50, ये इंडियन रीजन का फॉर्मवेयर है दोस्तों। आप दूसरे कंट्री में इसको अप्लाई मत करिएगा। अगर आप किसी दूसरे कंट्री में रहते हैं तो यहाँ पे कंट्री आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे आप देख सकते हैं नीचे में कई सारे कंट्री दे रखा है, लेकिन मैं ये इंडिया के लिए वीडियो बना रहा हूँ तो इसको ध्यान रखना है। मेरा जो फ़ोन का मॉडल है दोस्तों SM-A55F, आप अपना जो है चेक कर लीजिएगा। तो जो पहला लिंक है दोस्तों उसको डाउनलोड कर लेना है यहाँ से। अगर आपको मॉडल नंबर अपने फ़ोन का नहीं पता है दोस्तों, तो आप अपने बिल पे देख लीजिएगा, बॉक्स पे देख लीजिएगा। इंडिया में जो है यही मॉडल नंबर था। तो यहाँ से आप जो है दोस्तों दो तरीके के हैं यहाँ पे। एक आपको प्रीमियम डाउनलोड के लिए मिलता है ऑप्शन, दूसरा आपको जो है स्लो स्पीड मिलता है। लेकिन आपको फ्री वाला डाउनलोड करना है दोस्तों। लगभग आपको 4 GB का फाइल है दोस्तों। तो इंटरनेट स्पीड आपका अच्छा होना चाहिए। जैसा इंटरनेट स्पीड होगा उस तरीके से डाउनलोड होगा। नीचे में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा दोस्तों, स्लो स्पीड, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे डाउनलोडिंग आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा दोस्तों। डाउनलोड करने के बाद आप एक मेमोरी कार्ड में इसको कॉपी कर लीजिएगा, जो आपने सैमसंग गैलेक्सी A50 में लगा रखा हो या कोई दूसरा मेमोरी कार्ड हो, उसमें आपको कॉपी कर लेना है। ये जिप फाइल होता है। जिनके पास लैपटॉप या PC नहीं है दोस्तों, वो अपने फ़ोन से डाउनलोड कर लीजिएगा। गूगल क्रोम से डाउनलोड करिएगा दोस्तों। उसमें अगर आपका नेट ख़त्म हो जाएगा तो पॉज हो जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। इसको आपको SD कार्ड में कॉपी कर लेना है। कॉपी करके आपको सैमसंग गैलेक्सी A50 स्मार्टफोन में वो SD कार्ड लगा देना है। तो चलिए, मैं अपने स्मार्टफोन पे चलता हूँ और फिर वहाँ आपको मैं आगे का प्रोसेस बताता हूँ। तो जो भी आपका फ़ोन ख़राब है दोस्तों, जो लोगों पर रुका हुआ है, और उसमें आपको लगा लेना है मेमोरी कार्ड और उस मेमोरी कार्ड में ये जो फाइल आपने डाउनलोड किया है उसको पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करके आपको सेम वही प्रोसेस करना है। पावर ऑन ऑफ बटन और वॉल्यूम अप की को एक साथ आपको प्रेस एंड होल्ड करके रखना है 3 to 5 सेकंड के लिए। उसके बाद आप रिकवरी मोड में आपका फ़ोन चला जाएगा। 5th नंबर पे यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, अप्लाई अपडेट्स फ्रॉम ABD। इसको नहीं करना है दोस्तों। इसके नीचे में आपको एक ऑप्शन दिख रहा है, अप्लाई अपडेट फ्रॉम SD कार्ड। तो ये यहाँ पे आपको जैसे ही कर्सर आ जाए दोस्तों, पावर बटन को आप क्लिक कर सकते हैं
या फिर आप दोस्तों वॉल्यूम अप की को प्रेस करिएगा। जैसे प्रेस करिएगा आपको मेमोरी कार्ड का यहाँ पे सारे जो फाइल्स होंगे वो शो होना शुरू हो जाएगा। जिस फोल्डर में भी आपने कॉपी किया होगा दोस्तों वहां से आपको उस फोल्डर को सेलेक्ट कर लेना है जो फाइल डाउनलोड किया था। मैंने दोस्तों मेमोरी कार्ड का स्टार्टिंग में ही रख लिया था, कोई फोल्डर में नहीं रखा था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे INS A55F। तो ये जो है दोस्तों वो जीप फाइल था जो डाउनलोड किया था, 4 GB का था। इसको सेलेक्ट कर लेना है दोस्तों जो जीप फाइल है आपका। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों पावर ऑन ऑफ बटन होता है उसको भी आप प्रेस कर सकते हैं, या फिर आपका वॉल्यूम अप की होता है। इन दोनों में से कोई एक की जैसे आप प्रेस करेंगे आपका इंस्टॉलेशन शुरू हो जाएगा और 10 से 20 मिनट लगेगा दोस्तों पूरा इंस्टॉलेशन होने में। तो इसके लिए आपको वेट करना होगा दोस्तों। जैसे ही इंस्टॉलेशन लिख कर सामने में आना शुरू हो जाएगा दोस्तों आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगा दीजिएगा और चार्ज में लगाकर 10 से 20 मिनट वेट कर लीजिएगा। मैं अपडेट नहीं करूँगा क्योंकि ऑलरेडी मेरा जो है एंड्रॉयड 10 यहाँ पे चल रहा है। तो ये सिर्फ बताने के लिए प्रोसेस था। तो ये 2 तरीके थे दोस्तों, और जिनका अभी एंड्रॉयड 10 नहीं आया दोस्तों इस तरीके से आप फॉर्मवेयर को डाउनलोड करके आप एंड्रॉयड 10 अपने सैमसंग गैलेक्सी A50 में इंस्टॉल कर पाएंगे। और जिनका लोगो का प्रॉब्लम था दोस्तों, फ़ोन स्टार्ट नहीं हो रहा था, उनका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।